उपखंड में वन विभाग महज एक कागजी विभाग बनकर रह गया है। बालोतरा के क्षेत्रीय अधिकारी कार्यालय ने नियुक्त क्षेत्रीय अधिकारी व अन्य कार्मिक केवल कार्यालय में कुर्सियों की शोभा बढ़ाते हैं तो क्षेत्र में वन संपदा जंगल माफियाओं की भेंट चढ़ रही है। पशु पक्षियों के शिकार की घटनाएं बढ़ रही है और वन विभाग के अधिकारियों को पता तक नहीं चलता है। गांव में कई दिनों से हो रहा था राष्ट्रीय पक्षी मोर का शिकार। ग्रामीणों ने रेकी कर पकड़ा शिकारी को। उपखंड के गांव सिंगली जागीर में पिछले 2 दिन से मोरों को मारने की घटनाएं हो रही थी और वन विभाग के अधिकारियों को कानों कान खबर नहीं थी या शायद आंखें मूंद रखी थी। ग्रामीणों को शक हुआ तो एक शिकारी को रंगे हाथों कर दबोचा। शिकारी के पास बोरे में 3-4 मोर मृत पाए गए एवं घायल मिले। 2 ऋण 3 मोरों का इलाज भी चल रहा है। मोर का शिकार करने वाले एक व्यक्ति को नाकोडा पुलिस की मदद से फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने मृत मोरों के साथ गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार शिकारी के ऊपर पहले से चल रहे हैं मोर के शिकार के मामले। सूत्रों के अनुसार ग्रामीणों की सजगता से पकड़े गए शिकारी के ऊपर पहले से मोर के शिकार के अनेक मामले चल रहे हैं। इस मामले को लेकर पर्यावरण प्रेमी कानाराम साई ने कहा कि उपखंड में राष्ट्रीय पक्षी मोर के शिकार के चलते मोरों की तादाद बड़ी तेजी से कम हो रही है, जो चिंता का विषय है। पर वन विभाग के स्थानीय अधिकारी इसको गंभीरता से नहीं ले रहे हैं।